जहाँ माइला मेरी डीवीआर ने ये चू पू लगाई हुई है, मेरा सर खा रखा है, इसको आखिर बंद कैसे करना है, इसका मसला क्या है। पहले तो मैं आपको बता दूं, इसका मसला तब होता है जब आपका हार्ड डिस्क ख़राब हो जाए, या हार्ड डिस्क का कोई केबल ख़राब या कोई चीज़ ख़राब हो। हार्ड डिस्क का मसले की वजह से ये चूँ पू करता रहता है और ये सर खा लेता है। लेकिन बहुत सारे लोगों को इसका पता नहीं होता कि इसको हम इसकी बीप भी बंद कर सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल, क्या करना आपने, आपके पास हाईविजन का है तो फुल स्क्रीन में ऐसे कुछ कैमरास दिखाएगा, आपने मेन्यू में चले जाना है और मेन्यू में आने के बाद आपने कॉन्फ़िगरेशन में आ जाना है। ठीक है, कॉन्फ़िगरेशन में आने के बाद आपने यहाँ पर इवेंट के सेक्शन में आ जाना है। इवेंट में आने के बाद यहाँ पर आपको शो करेगा एक्सेप्शन, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपने यहाँ से इवेंट हिंट को अनचेक कर देना है। यहाँ पे हार्ड डिस्क फुल लिखा है तो इसको आपने ऑल पे क्लिक कर देना है। ये आपके अनचेक ही होने चाहिए, ठीक है, चेक नहीं होने चाहिए, और इसको आपने अप्लाई कर देना है। तो आपका जो पैरामीटर कन्फिगर हो जाएगा और इसके बाद आपको चूँ पू नज़र नहीं आएगी।